Hi dear students, good morning. Hope you all are learning well. In the last class we have discussed about studied about the determiners including articles, demonstrative determiners or possessive determiners, and started with quantifiers. Okay, so today we discuss about the quantifiers. Quantifiers is used before uncountable nouns and plural countable nouns. Okay, so we discuss in details. There are many quantifying determiners. First one we are discussing, little. First we discuss little. Little, a little, and the little. ये सब uncountable nouns के साथ use करते हैं, little, a little, और the little. Okay. So little is used before uncountable nouns and it is means very less or negligible, मतलब zero के बराबर हो. तो in that case we use little. Uncountable nouns क्या है, कुछ याद है आपको? जो milk है, water, time, इस तरह का जो things होते हैं वो uncountable है, अपन count नहीं कर सकते. We cannot count the water, we cannot count the time, or we cannot count the milk. और ये सब है uncountable है, और uncountable noun के आगे अपन little या a little या the little use करते हैं, right? I am very busy, मैं बहुत busy हूँ. अगर मैं बिल्कुल busy हो तो I have no time to fun. इधर little time for fun, है ना? ये बहुत busy है तो मेरे पास टाइम ही नहीं है, ये तो नहीं के बराबर हो गया. वहां अपन लिटिल यूज किया है, क्लियर? और सेकंड वन, ए लिटिल. इट इज आल्सो यूज्ड बिफोर अनकाउंटेबल नाउंस एंड इट मींस लेस अमाउंट. कुछ थोड़ा बहुत तो है, ए लिटिल का मतलब थोड़ा बहुत है, और लिटिल में जीरो के बराबर है, नहीं के बराबर है, ठीक है? It means less amount. There is a little milk in the jug. There is a little water in the pot. इस तरह, okay? अपन a little use करते हैं. अगर थोड़ा बहुत हो, अगर है, उस a बताने के लिए अपन a little use करते हैं. Clear? Then the little. It is also used before uncountable nouns. And it means all that, very less. This is also means for very less. I ate the little food you gave me. First, अपन little use किया, little मतलब नहीं के बराबर है, और a little means there is something. Okay, थोड़ा बहुत तो है, और ये very less मतलब very less, zero के बराबर नहीं है और बिल्कुल कम है, ठीक है? I ate the little food you gave me. आपने जो खाना दिया उसमें से थोड़ा सा लिया मैंने. I have the little food you gave me. अगर कुछ भी नहीं कहा तो I ate little food you gave me. The little, I ate the little means थोड़ा सा, बिल्कुल कम खाया है, ठीक है? और आई एट लिटिल मीन्स मैं कुछ भी नहीं खाया, आपने जो खाना दिया उसमें कुछ भी नहीं खाया है, और ए लिटिल बोला तो थोड़ा बहुत तो खा लिया है, ठीक है? नेक्स्ट वन, फ्यू. फ्यू इट इज यूज्ड बिफोर प्लूरल काउंटेबल नाउंस. अपन लिटिल, ए लिटिल एंड द लिटिल यूज्ड बिफोर
uncountable nouns, or what, few, a few, the few, and many used before countable nouns, countable plural nouns, countable plural countable nouns. याना ये सभी plural countable nouns के आगे use करते a few, few, a few or the few, many, ये सब countable nouns के आगे अपन use करते. few कहाँ use करते? It is used before plural countable nouns and it means very less or negligible. मतलब अपन जो little use किया ना uncountable noun के जगह अपन little use किया उसका बराबर ही है ये, but it is used before plural countable nouns. He has few book. He has few books. उसके पास बहुत books नहीं के बराबर है उसके पास. और a few है something but less, something but less, थोड़ा बहुत तो है. only a few boys possessed passed in English. English में बहुत कम बच्चा पास हुआ है ना. इधर कम, थोड़ा बहुत तो है, इसमें क्या बिल्कुल नहीं के बराबर है few में. और the few में I have already read the few books I had, मेरे पास जो बुक्स है उनमें से ना की बराबरी मैंने पढ़ा है अभी तक, पूरा पढ़ना बाकी है. इसका मतलब the few, the few means very very little case में the few यूज करते हैं. और थोड़ा बहुत है तो अपन a few यूज करते हैं, और ना की बराबर है तो अपन few यूज करते हैं. क्लियर? देन many. It is used before plural countable nouns and it means larger in number. पहले अपन जो few यूज किया या little यूज किया, that is very less in number, but many, much, ये सब large number दिखाने के लिए और larger number के आगे अपन use करते हैं. Clear? It is used, many is used before plural countable nouns and it means larger in number. I have many friends. I have many friends. Or I have many books. Many. ठीक है ना? तो इधर plural countable nouns में many use करते, वो भी larger number में. ठीक है? अपने पास जो है वो कम है या very less है, ये बताने के लिए अपन little या few use करते हैं, और बहुत ज्यादा है ये बताने के लिए अपन many और much use करते हैं. ठीक है? अब many कहाँ use करते हैं, much कहाँ use करते हैं? That is we have to understand. Many plural countable noun के साथ use करते हैं और much uncountable nouns के साथ. Uncountable nouns क्या है? मैंने पहले बोला आपको, milk होगा, water होगा, time होगा, इस तरह का जो चीज अपन count नहीं कर सकते उसको अपन uncountable nouns में माना जाता है. ठीक है? So it is, much is used before uncountable nouns and it means larger in amount. I don't have much milk. मेरे पास ज्यादा milk नहीं है. I don't have. और I have much things to do. I have much things to do. मेरे को बहुत सारा काम करना है. ठीक है? In such cases we used much or uncountable noun. और सेम थिंग काउंटेबल नाउन हो तो अपन मेनी यूज करते हैं. क्लियर? नाउ इट इज सम. इट इज सम इज यूज्ड बिफोर काउंटेबल एज वेल एज अनकाउंटेबल नाउन्स इन अफर्मेटिव सेंटेंसेस टू एक्सप्रेस ऑफर और रिक्वेस्ट. इट मीन्स लेस इन अमाउंट और नंबर. इट लेस इन amount or number. The sun, there is some milk in the pot. There is some milk in the pot. उसमें कुछ milks है. ठीक है? Will you spare some time for me? Will you spare some time for me? मेरे लिए कुछ time वक्त बिता सकते हैं क्या? In that case we use some. Okay?
The next one is any. It is also used before countable as well as uncountable nouns, and it means sum in number or amount. It is usually used in negative and interrogative sentences. A negative sentence or interrogative sentence ke aage apan ene use karte. But in affirmative sentence, it can be used with some negative adverbials. अगर अपन अफर्मेटिव सेंटेंस में ये यूज करते हैं तो ये नेगेटिव एडवर्बियल के साथ यूज करते हैं, ठीक है? और मोस्टली ये नेगेटिव और इंटरोगेटिव सेंटेंस में एनी यूज करते हैं. आई डिडंट डू एनी वर्क. डिडंट नेगेटिव आ गया ना. आई डिडंट डू एनी वर्क, मैं कोई काम नहीं किया. आई डिडंट डू सम वर्क नहीं बोलते, आई डिडंट डू एनी वर्क, मैं कोई काम नहीं किया है. और ये इंटरोगेटिव है. आर देयर एनी पेन्स, आर देयर एनी पेन्स, क्या वहां कोई भी पेन है क्या? थर्ड वन, ही हैज हार्डली एनी वर्क टू डू. ही हैज हार्डली, हार्डली मीन्स इधर नेगेटिव मीनिंग आते हैं, मतलब जो भी नहीं हुई नहीं की बराबर है. हार्डली, ही हैज हार्डली एनी वर्क टू डू, मतलब उसके पास करने के लिए कोई काम नहीं है. ही हैज हार्डली एनी वर्क टू डू, ठीक है? देन हियर वेरियस एंड सेवरल. वेरियस एंड सेवरल ये सब क्वांटिफाइंग में आते हैं. दीज बोथ आर यूज्ड बिफोर प्लूरल काउंटेबल नाउंस. Plural countable nouns. Various is used for many things or person of different types. Several is used before many things or persons of some category. एक particular category के लिए अपन several use करते हैं, और different types के बारे में बताने के लिए अपन person of some कैटेगरी, सेम कैटेगरी, ठीक है? एग्जांपल देखते हैं. वेरियस बुक्स वेयर लेइंग ऑन द टेबल. वेरियस बुक्स वेयर लेइंग ऑन द टेबल. कौन सा है क्लैरिटी नहीं है, लेकिन अलग अलग होगा, इसलिए वह वेरियस अपन यूज किया है, ठीक है? डिफरेंट टाइप्स है. कौन सा बुक्स है अपन को पता नहीं. वेरियस बुक्स, अगर एक पर्टिकुलर बुक्स इंग्लिश बुक्स के बारे में बताते तो ये वेरियस नहीं यूज करते, क्योंकि सेवरल बुक्स है. तो कौन सा बुक्स है अपन को पता नहीं है, ये वेरियस बुक्स. ही सोल्ड सेवरल बुक्स, ही सोल्ड सेवरल बुक्स, इसमें सेम कैटेगरी का होगा ये, ठीक है? कोई भी बुक्स बेचने वाला, बुक्स लिखने वाला है, वो सेम कैटेगरी का बुक्स लिखते हैं, इसलिए वह सेवरल यूज किया है, ठीक है? नेक्स्ट वन, इनफ. इट इज यूज्ड बिफोर बोथ काउंटेबल एज वेल एज अनकाउंटेबल नाउंस, एंड इट मीन्स एडिक्वेट इन नंबर और अमाउंट. इट मीन्स एडिक्वेट इन नंबर, इनफ, जितना चाहिए उतना है, वो बताने के लिए ना, जितना है उससे ज्यादा. एडिक्वेट का मतलब क्या है, अपन को जो पर्याप्त होना चाहिए, है ना? अपना जो चीज उतना, जितना चीज अपन को चाहिए उतना अगर अपने पास है तो वहां अपन इनफ यूज करते हैं. आई हैव इनफ मनी, आई हैव इनफ मनी, मेरे पास काफी, काफी मीन्स जितना मेरे को चाहिए उससे ज्यादा है, ठीक है? आई हैव इनफ टाइम, आई हैव इनफ टाइम, मेरे पास काफी टाइम है आपके साथ स्पेंड करने के लिए, मेरे पास इनफ टाइम है. नेक्स्ट वन है बोथ. इट इज यूज्ड बिफोर काउंटेबल नाउंस टू इंडिकेट देयर बीइंग टू इन नंबर, दो नंबर के बारे में बात करने के लिए, लिखने के लिए अपन राइट बोथ यूज करते हैं. बोथ का मतलब टू इन नंबर.
It can also be used before uncountable nouns if they are of two types. Uncountable number भी number के साथ noun के साथ भी use करते हैं, but there should be two types of things. ठीक है? Both of them example, both of them were wise. वो दोनों ज्ञानी थे, है ना? वो दोनों both of them मतलब इसका there is two persons. There is two persons and दोनों के बारे में एक साथ बोलने के लिए अपन कौन सा वर्ड यूज किया? Both, right? I will drink both milk and tea. अगर अपन uncountable नाम है उसके साथ अगर both लगाना है तो दोनों का नाम बोलना जरूरी है, ठीक है ना? I will drink both milk and tea. Hope you got all the things. Read it and practice it. Okay, thank you.